अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ जी सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से यूनिक सी डिश लेके आई हूँ। आज हम बनाएंगे आलू के नमक पारे। बहुत ही मज़ेदार से खस्ता से ये नमक पारे जो है वो बन के तैयार होंगे। चलिए जी इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने ले लिए 2 बॉइल्ड किए हुए आलू। इनको हम ग्रेटर की मदद से अच्छे से ग्रेट कर लेंगे ताकि इनमें कोई गुठली ना बने। ये बारीक वाले हिस्से से हम करेंगे। ये जी सारे आलू को हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया। अब हम इसे मेजर करने के लिए ये कटोरी में डालेंगे। ये देखिए 1 कटोरी भर के हमने ले लिया। अब हम इसमें बाकी चीज़ें डालेंगे। इसके लिए हमने लिया है 2 कप मैदा। इसको हमने अच्छे से छान लिया था। अब हम इसे और मज़ेदार बनाने के लिए इसमें डालेंगे 1 टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून अजवाइन, हाफ़ टी स्पून हम इसमें डालेंगे ज़ीरा पाउडर और 1 टीस्पून हम इसमें डाल देंगे मोटी कुटी लाल मिर्च। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये लीजिए ये सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब हम इसमें डाल देंगे 2 टेबलस्पून भर के घी के। घी डाल के हम घी को अच्छे से हम मैदे के अंदर जो है वो मिक्स करेंगे, इस तरह हाथों से मसलते हुए। ये देखिए जी अच्छे से हमने मसल लिया है। अब हम इसमें ग्रेट किया हुआ आलू डाल देंगे। ये देखें इस तरह मुट्ठी बन रही है। और इस टाइम पे हम इसमें डाल देंगे ये ग्रेट किया हुआ आलू। आलू डाल के हम पहले आलू को अच्छे से हाथों की मदद से मैदे के अंदर जो है वो मिक्स करेंगे। ये ले जी हमने हाथों की मदद से अच्छे से आलू को मैदे के अंदर मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें डालेंगे पानी थोड़ा थोड़ा करके। मेरा तकरीबन 2 टेबलस्पून ही लगा था। हमने डो जो है वो हार्ड गूंदनी है। ये देखें हमने डो की फॉर्म में ले लिया। अब हम इसको इस तरह अच्छे से मसल लेंगे ताकि हमारी डो जो है वो नीट हो जाए। ये ले जी डो हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब हम इसे रोटी की तरह बेल लेंगे। ये देखिए रोलर पिन की मदद से हम इसको अच्छे से बेल लेंगे। ये लें जी हमने रोटी जो है वो अच्छे से बेल ली है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। ये देखिए 1-1 इंच के फासले पर हम जो है इस तरह कटिंग जो है वो कर लेंगे। इस साइड से भी हम इसी तरह करेंगे। 1-1 इंच के फासले पर हम जो है कटिंग करेंगे। आप अपनी मर्ज़ी से कोई सी भी शेप जो है वो दे सकते हैं। ये ले जी सारे हमने नमक पारे जो हैं वो कट कर लिए। ऑयल हमारा तकरीबन गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक छोटा सा टुकड़ा डाल के देखते हैं। ये देखिए जी ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। इस टाइम पे हम इसमें थोड़े थोड़े करके नमक पारे जो हैं वो डालते जाएंगे और बिल्कुल मीडियम टू हाई फ्लेम पे हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे क्रिस्पी होने तक। हाई फ्लेम पे नहीं करेंगे, हाई फ्लेम पे करेंगे तो बाहर से कलर आ जाएगा, अंदर से वो अच्छे से कुक नहीं होंगे तो हमारे जो है वो नमक पारे खस्ता नहीं बनेंगे। ये देखें इस तरह हम इसको हल्का हल्का हिलाते हुए सारा अच्छे से कुक करेंगे ताकि सारी साइडों से अच्छे से नमक पारों को कलर आ जाए और अच्छे से कुक हो जाए। ये देखिए इस टाइम पे तो हमने चम्मच जो है वो हिलाते जाना है ताकि सबको एक जैसा ही कलर आए। ये ले जी नमक पारे हमारे रेडी हो चुके हैं। बिल्कुल परफेक्ट गोल्डन कलर आ चुका है। इस टाइम पे हम इसको जो है वो निकाल लेंगे और बाकी सारे नमक पारे भी हम इसी तरह फ्राई करेंगे। ये लीजिए नमक पारे हमारे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। बहुत ही मज़ेदार से खस्ता खस्ता हमारे नमक पारे जो है मुंह में घुल जाने वाले तैयार हुए हैं। ये देखें आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फीडबैक दीजिएगा कि आप लोगों को मेरी ये नमक पारे की रेसिपी कैसी लगी। चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।